بسم الله الرحمن الرحيم الله حافظ محمد امامي وعلي خلفي والفاطمة فوق الراسي والحسن يميني والحسين يساري هؤلاء حساري حسار أهلي ومالي وجيراني وجداري وبرحمتك يا أرحم الراحمين. صلوات هو بلند زنال امام زمانہ بادشاہ دے ظہور واسطے بلند صلوات پڑھو. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، صلوات ہو بلند آواز نہ. اللہ باس علی مشتاق شاہ پڑھنا آ گیا، سپیکر نو فٹ ہونا چاہیے، ڈبل آواز نہ آوے، سونا کر کے چلا جویں چلن دا حق ایتھے مجمع چلدا تے گھٹے، لیکن تساں میں جان دیو میں تہانوں جاندا ان چلا جو میرا پڑھن کر دے لاکھے صلوات پڑھو بلند آواز نال. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بلند صلوات الحمد للہ رب العالمین. صلوات والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین. رسول بذات درود پڑھو. طیبین نطہرین المعصومین. ولعنت اللہ علی اعدائہم اجمعین الی یوم الدین. اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. صلوات بوت مرد زبا برها يا علي مدد. میں اتنے مجمع دی چپ ویکھن نہیں آیا، پڑھے رہے ہیں پڑھے. ہاں صادق سندھ سچے لوگ راندے سنو، تساں سن سو تے میں پڑھ سا. بوقت مر زبان
بوقت مر زبان پہ رہا یا علی مدد، اور قبر میں یہ کہہ کے اٹھا یا علی مدد، محسن میری لحد میں وہ منظر عجیب تھا جب میں نے خود علی سے کہا یا علی مدد، واہ واہ یا علی، آباد رہو سلامت رہو، ان سٹے ڈبل آواز نہ ہو، ڈبل نہ ہو، باقی سلامت رہو، زبردست چل رہے سپیکر، قصیدہ پڑھنے اس بادشاہ دا جیندا میں نویکلا ذاکر ہوں، شہزادہ علی اکبر ڈاہ بندے ہی بولن والے ہوئے نا، ذاکر خوش تھی کہ پردا جناب تے کروڑ بندہ چپ والا بیٹھا ہوئے، ذاکر دا دل نہیں آتا، ہن کوئی میں آج تا نہیں ذاکری شروع کرنی یار، بھائی تسا ایویں بیٹھے ہو جویں کیسا امانت پئی ہوندی یا علی، یا علی یا علی، جیو جیو سندالے، جتنا تسا سن سو اتنا مشتاق شاہ پڑسی، ہاں اجے بڈھا نہیں تھیا، اجے جوانی باقی ہے، سننا تو تسا ہے نا جی، ہاں آقا محمد مصطفیٰ کالی کملی والا بادشاہ اصحابہ کرام دے وچ ان پہ سجدن جویں چند ستارے اچ سجدہ ہے، کچھ بندے آدم شیعہ صحابہ دے قصیدے نہیں پڑھ دے، میں کیا کراں، اسا پڑھ دے، اتھے وڈے تو وڈا صحابی بھی مولا علی علیہ السلام کل پجدہ پہ ہیں، سائی کلے کھروتے ہیں، تو اڈا اصلی نا کیا آیا جی، یا تا آکھو تو آکھو ساڑی سمجھ نہیں آتی، سمجھ نہیں آتی تا ساکھو سجنا نہیں، جی سمجھ آتی ہے تا پھر بولنے، اللہ اکبر یا رسول اللہ علی و علی اللہ علی و علی اللہ یا علی اللہ، اے میرا دوست ہی ایک کو سمجھ آئیے، یا سننا صحابہ کرام دیا سب بہت عزت کر دے، قرآن گواہ جڑے پاک رسول دے تابدار ہیں، اسا انہاں دے نوکر ہیں، غازی عباس دی قسم ہے، تے جے پاک رسول کو نہیں منیا او کو میں نہیں مندا، واہ واہ سبحان اللہ، سندا لے ہو تسا توجہ کر سو تے پڑھسی شاہ، میں اس سال تہاڈے کول پڑھن آیا صرف نیازا گھنے نہیں آیا، تسا سن سو تے پھر مزہ سی، آقا محمد مصطفیٰ کو صحابہ کرام نے پوچھا آقا یہ جڑے سیاہ زلفاں دے وچ سفید ہیں نا تواڈے پاک سر تے انہاں دے وچوں نور نکل رہے ہیں، آسمان تائی جاندا ہے پھر واپس آندا ہے، پھر جاندا ہے پھر واپس آندا ہے، یہ کیا ہے؟ سرکار نے دسے
ये क्या है? हैरान कर दे सा जनाब, सुनो तो सही ना, सुनना तो तुसे, मैं नाल कदी नहीं घेन आया सुनने नाले, मैं मैंने वाह वाह करे, अल्लाह गवाह है, एक नंबर हो के रहना है, एक नंबर जाकरी करनी है, और डंके दी चोट से करनी, क्योंकि सारे वारिस देख रहे हैं, तो आप कोई देख रहे हैं, मैं कोई देख रहे हैं, ते उन्ना मैंनू इसे वास्ते तक कमजोर होने ही नहीं दिता, जिथे दे लाखी पड़, मैं यकीन रखदा 14 दा सहारा मेरे नाल है, और फिर मैंनू किसी बंदे दी जरूरत ही काई नहीं, मैं 14 दे होंदे कई बंदे दी मिन्नत करा, नहीं जरूरत करनी नहीं। आका ने दस्या ए नूर क्या है, अली अकबर दा नवेकला जाकर नौकर पर दई सरकार पत्र में दे, हाओ अल्लाह लुकी जुल्फों में जो फजर के धारे हैं, अल्लाह लुकी जुल्फों में जो फजर के धारे हैं, अल्लाह लुकी जुल्फों में जो फजर के धारे हैं। और ऐसा नहीं हो सकता जो मैं आखा तो समझ नहीं आई, ये गाल दी तो समझ आ रही है, लेकिन सुनना सेंदा लो सारा मजमा पिछले अगले सारे, जो फजर के धारे वल्लाह लेकी जुल्फों में जो फजर के धारे, हुस्ने अली अकबर के बारे में इशारे हैं, ऐसे दे वाह वाह याली याली जिंदगिया जींद रहो, सुभान अल्लाह, ए अल्लाह दी मेहरबानी हो गई है, पखे ही सारे चल गए, ठीक है ना, स्पीकर ही फिटे, हुन टेंशन काई नहीं, हुस्ने अली वल्लैल की जुल्फों में जो फजर के धारे हैं, हुस्ने अली अकबर के बारे में इशारे हैं, कदमत ढह पे सहाबी उन्ना आख्या आका ओ अली अकबर कौन है जेंदा हुस्न तुहाडी जुल्फा तो शुरू है, सन तारुफ कराओ कितना मिल सी, आका पर फरमान देन वल्लाह लेकी जुल्फा में जो फजर के धारे हैं, वल्लाह लेकी जुल्फा में जो फजर के धारे हैं, हुस्न इशारे हैं, शबीर का घर होगा जिब्रील का पर होगा, शाबाश, शबीर का घर होगा जिब्रील का पर होगा, आएंगे जमीन पर जो हम शक्ल हमारे हैं, जियो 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 हैदर, बिस्मिल्लाह, आबाद रहो, सलामत रहो, बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह जिंदगी, बिस्मिल्लाह जियो, सलामत रहो, आबाद रहो, सलामे सिंदा ले। अच्छा तो सा सुन, अजे कम बहुत अगे जाने, बहुत अगे जाने, इतना मजमा ते सारे मोमिन वला इंज बहवेन, मेरा दिल नहीं गवाही देना, शेर पढ़ना चाहना तवज्जो करें, सहाबा इकराम आख्या आका पता लग गया ओ अली अकबर हुसैन बादशाह दे घर रासी जबरील दे परां ते खेड़ सी तुहाडी शबीह हुसैन, सरकार ने फरमाया सिर्फ शबीह नहीं, सिर्फ सूरत नहीं, ओ अली अकबर बोल सी मैं वांगू, बासी मैं वांगू, तुरसी भी मैं वांगू, हाँ पता लग सी बिल्कुल सूरत ही मेरी होसी, कदम ते हाथ ला के सहाबे करम आदन आका फिर तसा तुहाडा बचपन भी देखन सू, आका तारीख दस दियो ओ सोने अली अकबर आमना कदों ने हुसैन बादशाह दी झोली
ਉਹ ਸੋਹਣਾ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਤੁਹਾਡੀ ਛਵੀ ਕਦੋਂ ਆਸੀ ਕਦੋਂ ਖਿੱਚੀ ਸਰਕਾਰ ਪਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸ਼ਾਬਾਨ ਕੀ ਜਲਾਤ वाह वाह जियो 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 फिर सुना भाई शाबान की ग्यारह को रोशन जो सितारे हैं ये उसका ही सदका रोशन जो सितारे हैं उस हुसन के टुकड़ों पे यूसुफ के गुलदारे हैं वाह वाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह जिंदगियां सलामत रहो नहीं नहीं ए बेड़ी वाले नारे न मारो शेर पड़न लगा घबराते नहीं गए कोई परेशानी हो तो मैं को नसा दियो अच्छा शेर पड़दा दसवें बादशाह कौन मैं फल लगी हुई है मैं महसूस किया जो मैं भी किदाई मेरी रूह भी आई मैं कोई कई मुश्किल हो सी मैं भी उठे मौजूद हूं मैं महसूस कर रहा एक सवाल ही आया उस सवाल किया आका मैं परेशान हाँ मासूम ने फरमाया साढ़े होंदिया क्यों परेशान है साड़ी मौजूदगी क्यों परेशान है अद साई दो लफ्ज हैं मैं कुछ समझ नहीं पिया दी इन्हों दूह चू वड्डा केड़ है छोटा केड़े फरमाया बोल वो आदे एक लफ्ज है अल्लाह अकबर अल्लाह सबसे बड़ा है एक लफ्ज है अली अकबर बड़ा है मैं समझ नहीं दिया इन्हा दूई चू वड्डा कौन है देख रहे सरकार ने क्या फरमाए जरा मासूम ने जवाब दिता सुनो सरकार फरमाए दिन जो नगर नहीं आता इतना मजमा नहीं बोल सकता घबरा दिन ये एक बैद हुए दिन वो बोले तो मैं बोला मैं पढ़दा मैं पढ़दा या अली या अली ओ तेरी जिंदगी में सरकार उन्हें जवाब पढ़े दिन जो नजर नहीं आता और जो जाए नजर समझो अली अकबर है मुश्ताक शाह तेरे सब बारे नियारे है जाते सब बारे निया जब कह दिया चौदह ने हम साथ तुम्हारे हैं
मलांगे प्यारे आदे मोड़ यो पर हुण मैं की करा अगुए दी दाद काय नहीं जितनी मैं चांदा ए ठंडे बैठन चलो मैं मोमेंट दी गल नहीं मोड़ सकदा जो नजर नहीं आता वो अल्लाह अकबर है और जो जावे नजर समझो अली अकबर है मुझे तक सजा तेरे सब वारे नियारे है मुझे तक सजा तेरे सब वारे नियारे है मुझे तक सजा तेरे सब वारे नियारे है जब कह दिया चौदह हम साथ तुम्हारे जरा कसीदा मैं हुन पढ़े लगा या अली ये मैं जिथा ही पढ़े काम उत्ते चला गया आज तुहाडा पता लगता है तुसा की कर दे हो आज तुहाडे विच पढ़दा सरकार अली अलैहि सलाम ने मिंबर ते बहना आई लखा दी तादाद च लोग इंतजार च हैं ई मजमे नाल बहुत ज्यादा ठीक है ना लोग इंतजार च जो पौड़ियां मुक गई हैं पौड़ियां जान दियो इत्थे बांधे हैं पाक रसूल जेड़े पीछे बांधे रहन ओ पौड़ियां ते बांधे रहन आखिरी पौड़ी खत्म थी गई है हुन लोग हैरान हैं जो पौड़ी तो बच्ची का नहीं अली के थबासी सरकार ने पहली पौड़ी ते कदम रखे फिर दूसरी ते फिर तीसरी पौड़ी ते आका अली अलैहि सलाम उठाई आ बैठे जिथे आका मोहम्मद मुस्तफा बांधे हैं कुछ बंदे आके ओए होए नबी अली जाते सरकार ने फरमाया खामोश ये लकड़ी का मिंबर है मैं मुहर नबूवत ते सवार रहा या अली बस जेड़े मोमिन हैं उन्हें वाह वाह की थी ते जेड़े दुए हैं मुकरुबी हैं वो मर्दे पे हैं बाहरों चार मलंग आए खड़े हैं उन्हें रात ही कसीदा लिखिया सेटिंग की थी जब तो मौला बासिन ऐसा कसीदा शुरू कर दिया विनोद सुनने बारू मलंगा चार हैं चार उन्हें कसीदा चाहे हाय नबी दे घर दी गलिया नबी दे घर ते आ गई है नबी दे घर दी गलिया नबी दे घर ते आ गई है नबी दे घर दी गलिया नबी दे घर ते आ गई है नबी दे घर दी गलिया नबी दे घर ते आ गई है नबी दे घर दी गलिया नबी दे जेड़े मलंगा उनादे सामने मजमा थोड़ा बुलेंदा ही उनदा वत तवज्जो किवें कराई सुनावा वाह वाह
ਹੁਣ ਮਜ਼ਾ ਹੈ ਨਾ ਹੁਣ ਮਜ਼ਾ ਅੱਛਾ ਬਿਸਮਿਲਲਾ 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 ਹਾ ਨਬੀ ਦੇ ਘਰ ਦੀ ਗੱਲ ਆ आबाद रहो सलामत रहो ऐसा शेर सुनावा हाय वो तेरी जिंदगी में सा जिंदा बत्ते मोमिन कहीं ना कहीं तो गल करेंदा ही है खड़ाके दा ते खड़ाके दा खड़ा काली मेरे भाई आवना चांदन करीब पहुंचाए तवज्जो करे इंसान एक सलवात पढ़ो बुलंद आवाज नाल अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह सरमाए मिल्लत यार किबला प्यारे भाई शहनशाह नकवी मालिक जिंदगी दराज फरमावे दो नकवी रल गए एक जाकिर एक किबला साहब सुनने आज मौका पे इन मिलदा से तवज्जो शेर भाई जान पर मलंग पर्दे खड़े कसीदा मौला अली अलैहि सलाम मिंबर ते बैठे मलंगा ने पहला शेर चाहे मलंगा ने चार मलंगा ने पहला शेर चाहे ते आख्या सही फे चार हिन जीवे खलीफे चार हिन रब दे ओए अनोखी गाल है अनोखी मैं अल्लाह दे बनाए वाली गल करदा बंदिया दे बनाए वाली गल कदी नहीं कीती जे समझ आ वंजे तो मैं ਇਥੋਂ ਪੜਦਾ ਪਿਆ ਇੰਨੀ ਜਾਇਲ ਉਨ ਸੱਲਾਹ ਦੇ ਖਲੀਫਾ ਤਵੱਜੋ ਗੱਲ ਕਰ ਪਿਆ ਦਾ ਸਹੀ ਫੇ ਚਾਰ ਹੈ ਨਜੇ ਮੇ ਹੈ ਖਲੇ ਬੇ ਚਾਰ ਹੈ ਰਬ ਦੇ ਸਹੀ ਬੇ ਚਾਰ ਹੈ ਨਜੇ ਮੇ ਖਲੇ ਬੇ ਚਾਰ ਹੈ ਰਬ ਦੇ ਆਦਮ ਦਾਊਦ ਹਰੂਨ ਅਲੀ ਦਿਲਦਾਰ ਹੈ ਰਬ ਦੇ ਆਦਮ ਦਾਊਦ ਹਰੂਨ ਅਲੀ ਹੁਣ ਇਦੂ ਵੀ ਕੋਈ ਨਾ ਆਵੇ ਆਵਣਾ ਤੂੰ ਆਵਣਾ ਆਵਣੋ ਆਵਣ ਅੱਗੇ ਲੰਘਾਓ ਯਾਰ ਮੈਂ
सिंध आवा तो मेरा हाथ ठर दे। क्यों ठर दे? ए राजी दी नगरी अलम एडे सोने लगते, मेरे दिल नु सकून मिल दे। इथों रोड तो लगी वे तो पता लगता है एक और की भाई जहीर दा शहर। वो सर जिवें जिवें मेरे दोस्तों दे शहर नाल नाल है ना रोडा दे, ते वत अलम पूरे सिंध च अलम ही अलम है। ते मैं अलमा वाले दा कसीदा इतने वड्डे मजमे च पढ़ना चाहता। हाँ हाँ कोरकी इक्की सफर मैं आप बानी हाँ भाई जहीर आवाज को मैं सवेरे सवेरे 10 बजे पढ़ना, ठीक है ना? ते तुसा बानी पहले पढ़ दे, ओ आगाज कर दे नाले सैयद भी आसे। और मैं कसीदा पढ़दा वीरों अगर तवज्जो होवे तुहाडी तवज्जो है मेरे पासे। बड़ा कसीदा अगर सिंध वाले ऐ कसीदा न सुन सिन तो भला मैं घट आसा थोड़ा आसा। मौला गवाह है इदे मैं हिक पढ़दा पिछा पांच पांच छुड़ेंदा। इतनी तेज डेरी मेरी है शायद कहीं भी होवे। पांच छे मजलसा हर रोज मैं पढ़दा। मैं इस वास्ते तुहाडे शहर चेल हम ते आया वदा मता मुजरिम बन वन्यो ओ जो चाह देन ते साईं आखिन इदा ही पढ़दा क्यों नहीं वेंदा। मैं तुहाडी मोहब्बत ते आया वदा कसीदा सुभान अल्लाह जे तुहा को समझ आ गई कसीदा वड्डो आयो सारे जमाने गुंडा सा मैं नौकरी गाजीदा सारे जमाने गुंडा सा मैं नौकरी गाजीदा सारे सारे बोलो मैं नौकरी गाजीदा सारे जमाने गुंडा सा मैं नौकरी गाजीदा हर मोमेंट पर सदा मेरे नाल सारे दही हो की दा सारे जमाने गुंडा सा कैसा नौकर तू मैं क्या अल्लाह में खाते थरे हाँ मैं नौकर गाजीदा अल्लाह में खाते थरे हाँ मैं नौकर गाजीदा ऐ मैं नौकर नहीं बंदे कि मैं बंदे नौकर तकरीर खत्म शेर पे पर्दा मैं गाजीदा नौकर कि मैं आ तू कि मैं जमान से न भाई ना दे अली दी मैंनु लोरी सुना के ना दे अली दी मैंनु झोली दे बेच मैं कुमा तम सिखा के झोली दे बेच मैं कुमा तम सिखा के मैं तू दसाया मेरी माँ मैं नौकर गाजी दा मैं नौकर गाजी दा बड़े सरदार सिंधवेज हर चंगा सरदार अपने नौकर का ख्याल रख दे। इंदा घर अच्छा होवे नौकर दे कपड़े अच्छे होवे गादी भी होवे बंदिया को पता चले ये उन्ना सरदारों का नौकर है। इत्थू वाले सरदार ही चाहते साडा नौकर खुशहाल होवे। मैं नौकर गादी दा मैं तुहानू अपनी गल सुनावा ते गल करी प्यादा जदों दा गाजी मैनू अपना बनाया जदों दा गाजी मैनू अपना
है मसह वास्ते पर्दा पैक सतक और जरूरी भी है करिए सजावा मंगिए बसे नबी दा घर आवे इमाम जमाना करिए सजावा वाह वाह बसे नबी दा घर आवे इमाम जमाना करिए सजावा मंगिए दुआ बसे नबी दा घर आवे इमाम जमाना कदम कदम ते इंशाल्लाह हो भी खैर तेरी खैर करिए सजावा फौज तुलांदा गावी बिस्मिल्लाह बहुत सारिया फरमाइशा हैं मसाहब दिया लेकिन सिंदा लियो मेरा जेड़ा होंदा है अपने वारसा नाल जो तुहानू मंजूर होवे मैं क्या चीज हां मैं कुछ नहीं मेरे वारिस मौजूद हैं उन्हां दा एहसान है उन्हां दी करम नवाजी है खास मेरे ते मेरा जेड़ा ही उन्हां नाल है जो तुसा कबूल करो मेरी जुबान जो पहला लफ्ज निकले मैं पीछे पीछे चल सा मैं अर्ज कीता है नहीं ना लख फौज तुलांदा गावी अल्लाह गवाह नहीं लांदा पर लथ है उंदी पाक मजार मैं अखा नाल देखा है क्यों लथा है सेंदा लियो गाजी लथा क्यों है उनको चुप शबीर दिखा गई उन्दी मौत अली दिया धीया दे के पल बेच मा दियो मत भी बैठे मत भी आए करे आधा पिया उदी पतरी साल दी ओ कुल मेहनत बस उंगले मुल पा गई जदो सैन रुकैया तो पहले उंदी लाश ते आ लिया आदि बैठिए वाही जाबा आयो मैं जा परदा अदब और एहतराम दे नाल पढ़न दा दिया सैयदा मैं पता है किवें पढ़ना चाहिदा है किवें पढ़ींदा है ए पाक नाम पाक हस्तियां दे किवें चावणे जेड़े बेअदबी नाल पढ़वेंदे मैं को भांदे नहीं चंगे नहीं लगदे हां सैनी दे नाम पाक बड़े अदब नाल चावणे चाहिदे जिन्हां दा सरकार अब्बास नौकर सरवेंदा उंदा पाक नाम ख्याल नाल चा हर बंदा तो मेरा भाई मैं कई दफा कर बुला गया मौला बुलाए और ना बुलावे तो कोई नहीं जा सकता एक कहीं दी गलत फहमी जो मेरे को पैसे ज्यादा तो मैं लगा वैसा नहीं हाँ। नहीं हो सकता वो बुला दे फिर बंदा जा दे मैं एक एक जगह नु जानदा जिथु अलमाल तैयारी की जिथु पानी भरिया जिथु बल्ले मशक इतनी प्यारी आस तीर झलेंदा रे पानी नु मशक नु तीर नहीं लगा दिता एन अलमाले छाती तले मशक छुपाई हुई है सज्जा बाजू कलम होया फरमाया मासूम दिवे बिया बाजू कलम होया फरमाया अजसर दिवे इहो लाई जदो मासूमा प्यू को लाइए बाबा मैनू चाचा नजर नहीं आदा मैं कुचा ये सिंध है सिंध है गाजी दे नौकर बैठे मैं मसाहब पढ़ रहा इमाम ने धीर बुलंद कीते जदा मासूमा चाचे नु डिठे चाचे दे बाजू कोई नहीं मच्छर पदा बचेंदा उहो वेला एक लई ने सजी अख ते तीर मारे तीर छिके ना जे हाथ होवे ना हाथ कोई ना है सर झुकाए कोई दिनाल मत्था लाया
जानू दी टेक ते तीर कढ़ा दा इरादा कीता है लेकिन एक लई ने दुआ हथा नाल लोहे दा गुर्ज मारे जरा अलमाल जैसा ते लगे मासूमा अखा ते हथ दे लैन आदि बाबा मैं खुला हा मैडा मरदा तो मरण दे चाचे नू सद ले सैयदा दा ना मैडा बचदे ना तेरा बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह मैया देखे अगर तू नहीं रोसे इंदर रोवन वाले बहुन बहुत ज्यादा इंदर रोवन वाले हाँ वो रोसेन दीवारा रो पोसेन पता नहीं कौन कौन रोसी देखे मौजा हाथ कलम होए पता नहीं शहर कौन है उसे मंजर लिखे हाथ कलम उठी गए जदो गाजी दे तो तुम मान गया ही रदीगर देन देवा हाई गाजी वाले केड़ी गल ओए पाछे घेनवाने मैं कुजे पाछे होवे ढेर हजू मुसीफा रहवा रदा क्यों मौला शहंशाह फरमांदे मैं चाहदा मैं कुली नु दुल्हा दे बेन बाजुआ दे ना वेखे चन जहरा बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह सुने मल साहब अब्बास मौला ने उसले अपने घोड़े नु आखे जो हजूम में चलहा जो तीर मशक च लग गए पानी लुड़दा रे गाजी मुकदा रे सैदा दे बच्चे दर ते मरदे रहे उना दी आस मुखी है ए अलमाले दे घोड़े ने रुख बदले लेकिन अलमाले एक दफा मुड़ के खेमे आले पासे दिसे दर ते बच्चे अंदरू सैनी तिब्बत इमाम पता नहीं वो कैसा मंजर आई रोंदी अखी नाल अब्बास ने अपने चेहरे दा रुख बदले इमाम इमाम होंदे सैयद टिब्बे तू झड़ पे है भिरा दा इरादा समझे जो गाजी लहदे झड़े हो सैयद ने अलमाल भिरा नु सद मारिया है मैं तू दूर न वने निनु जोर संग दा तोटी कमाल गरी जरे मात भी बैठे बिस्मिल्लाह मैं जीदा नहीं ते कुचन गाजी वा मैं दी लाश सदे सच्चे बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह ओ ते कुलहदा देख के हर बीबी दे जान सर तू चा देखता सही तेरे मिलने देखी दे मेरी माँ दुखिया जरे मातमी बैठा मेरे पास देखे जरे हल्के दे मातमी है मैंने अल्लाह दी कसम है सब तू जल्दी आका हुसैन ले सलाम अलमाले भिरा कुल पहुंचे क्योंकि जान देन अगर इस करबला है मैं दे नाल ज्यादा दुश्मन है ओ मेरे गाजी भिरा देन पहुंचे क्या दिथे खून दे विच लाश तरदी वदी बहु जख्मी गाजी जदा भिरा भिरा नु जख्मी दे दे क्या कर दे ओ चावन दी कोशिश कर दे इमाम ने ए दोवे हाथ अब्बास मौला दे तले पर चावन दा इरादा कीता है कुछ लाश थुझण पई कुछ इथू वाली दी लाश कुछ इथू झड़िए तर पे आपास इमाम दे पास ने क्या दिन में दी लाश न जा मैं अकबर नहीं ते अब्बास ने रो बात अब करी ना कर ओ मैं दे धारी राजी
ਸੱਚਾ ਫਰਮਾਨ ਤੁਹਾਡੇ ਗੱਲ ਵਿੱਚ ਇੱਕ